Good evening. मेरा नाम रश्मिकांत है. People know me from Rasul. I'm coming from Maputo, Mozambique. Is in Africa. I have before problem of sleep apnea and come to here to have my operation. Sorry about my English. My main language is Portuguese and I do my better. So I do that my operation about 70 days before. Now I'm feeling better. Let me see. I'm happy. Everything is going well. How's your snoring now? I don't feel snoring now, and also I don't feel बहुत थक अभी नहीं लगता है जितना पहला लगता था. दिन में थक लगता था, अभी नहीं लगता है सब कुछ. जितनी रात को नींद आ जाती है एक रिलैक्स में जो मुझे रिलैक्सिंग हो जाता है तो दिन में काम करने के लिए अभी मन आता है. बिफोर बहुत थक लगता था, इसके लिए काम करने के लिए बहुत मन नहीं आता है. और ये पिछले 17 दिनों में आपको दर्द कैसा था गले में? मुझे कोई दर्द नहीं लगा. मालूम नहीं दवा के हिसाब से कि किसके हिसाब से, पर कोई दर्द नहीं लगा. ये आफ्टर ऑपरेशन कोई दिन ऐसा दर्द नहीं लगा, कुछ दर्द नहीं लगा. पेन ज़्यादा नहीं हुआ? कुछ पेन भी नहीं हुआ मुझे. और सांस लेने में भी कितना आराम है? इम्प्रूवमेंट हो रहा है सांस में. अभी बहुत अच्छा सांस लेता हूँ. बिफोर बहुत प्रॉब्लम होता था, बहुत जोर से करना पड़ता था सांस लेने के लिए. अभी तो नॉर्मली सांस हो जाती है. आई एम हैप्पी. वेरी नाइस, थैंक यू.